एक गांव में दो गायें रहती थीं, गौरी और काली। गौरी मजबूत और तेज थी, जबकि काली थोड़ी कमजोर लेकिन बहुत समझदार थी। एक दिन तेज बारिश आई और नदी उफान पर आ गई। गौरी डर के मारे भागने लगी, पर काली बोली, रुक जा, घबराओ मत, साथ चलेंगे तो बचेंगे। दोनों ने एक दूसरे का सहारा लिया और धीरे धीरे ऊंची जमीन तक पहुंच गई। बारिश थमी, सूरज निकला। गौरी ने कहा, ताकत अकेले कुछ नहीं, समझदारी और साथ हो तो हर मुश्किल आसान हो जाती है। दोनों शांत मन से घास चरने लगी।